कि आपके व्हाट्सएप पर मैसेज आने के बाद व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रही है और आप चाहते हो कि व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आए तो मैसेज आने के बाद आपकी व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड भी बजने लगे। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे व्हाट्सएप पर जो भी मैसेज आएगा तो मैसेज आने के बाद आपकी व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड भी बजने लगेगी। तो आइए जान लेते हैं कैसे करते हैं। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं underbestprice.com। तो व्हाट्सएप पर मैसेज आने के बाद नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रही है, इसे इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको व्हाट्सएप में जाना है। व्हाट्सएप में जाने के बाद 3 डॉट है, उस पर क्लिक करना है और जाना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, लेकिन यहाँ पे हम नोटिफिकेशन के बारे में बता रहे हैं, इसलिए हमें जाना पड़ेगा नोटिफिकेशन में। नोटिफिकेशन में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कन्वर्जन टोन्स करके ये बंद है, इसी वजह से हमें जो भी व्हाट्सएप पर मैसेज आता है उसकी नोटिफिकेशन साउंड नहीं बज रही है। तो आपको इसे इनेबल करना है और इनेबल करने के बाद अभी आपको जो भी व्हाट्सएप पर मैसेज आएगा उसकी नोटिफिकेशन साउंड बजने लगेगी। और आप चाहते हो कि व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड को मतलब जो भी व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड है उसको चेंज करना, तो यहाँ पे देख सकते हो नोटिफिकेशन टोन, उस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप बड़ी आसानी से कर सकते हो। वैसे इसके रिलेटेड मैंने दूसरा वीडियो बनाया है, अगर आप देखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लेकिन ऐसे आप नोटिफिकेशन साउंड को आपके मोबाइल में नहीं बज रही है व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड, तो ऐसे इसे इनेबल कर सकते हैं। अगर ये डिसेबल है तो आपको इनेबल करना है और आप चाहते हो कि व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड ना बजे तो इसको आपको सिर्फ डिसेबल करना है। और आपको कोई भी व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड, आपको व्हाट्सएप मैसेज आएगा तो उसकी नोटिफिकेशन साउंड नहीं बजेगी। तो कुछ इस तरह से आप व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड को अगर आपके मोबाइल में नहीं बज रही है तो इसे इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हो।